दोस्तों ये है, देखिए एप्सन L3200, इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है। जैसे प्रिंटर ऑन करते हैं ऐसे खट खट दोनों साइड में लेफ़्ट और राइट कैरेज जाता है और फिर बीच में आके रुक जाता है। तो मोस्टली ये प्रॉब्लम कैरेज सेंसर की जो केबल होती है बैक साइड में, उसकी वजह से होता है, जो कि इनकोडर रीड करता है। अगर वो कहीं पे फोल्ड हो गया है या कट गया है या चूहे ने काट दिया है, जिस वजह से दिक्कत आती है। अभी नॉर्मली इसमें ये प्रॉब्लम है कि मे बी कस्टमर ने इसमें हाथ डाला था पेपर वगैरह निकालने के लिए, और बाय मिस्टेकली है ना, ये केबल है इधर उधर हो गया था, जिस वजह से बीच में देखिए फोल्ड हो गया है। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको ये केबल बदलना पड़ेगा, और जैसे जैसे जिस तरीके से आया हुआ है केबल सेम पोजीशन में लगाइए जैसे लगा हुआ है। उसके बाद में ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार प्लीज़। थैंक यू।